पेरिस ओलंपिक्स 2024 में भारत का खाता खुल चुका है और ये भारत का खाता जो पेरिस ओलंपिक्स में खोला है वो है हरियाणा की छोरी मनु भाकर जो कि 10 मीटर एयर शूटिंग के अंदर कांस्य पदक जीत कर आई है। जी हाँ, कांस्य पदक यहाँ पर मनु भाकर ने जीता है। मनु भाकर पहले महिला है जिसने शूटिंग में कोई पदक जीता है। इससे पहले कोई भी महिला जो है वो ओलंपिक्स में शूटिंग के अंदर कोई पदक नहीं जीत के आई थी। वहीं अगर बात करें शूटिंग में लंबे समय से लगभग 12 सालों से कोई भी पदक जो है वो नहीं आया था। पिछले 12 साल पहले जो है अभिनव बिंद्रा शूटिंग के अंदर पदक लेकर आए थे जो कि गोल्ड मेडल लेकर आए थे, लेकिन यहाँ अब महिला खिलाड़ी जी हाँ मनु भाकर भी जो है वो खाता खोल चुकी है। पहला मेडल है ये पेरिस ओलंपिक्स में, वहीं पहली महिला भी है मनु भाकर जो कि अब तक शूटिंग के अंदर मेडल लेकर आई है।